दुनिया के 3 सबसे विचित्र और घातक जानवर। नंबर 1, टार्डिग्रेड। ये एक ऐसा जीव है जिसे वाटर बियर भी कहते हैं। ये जीव दुनिया के हर कोने हर जगह पर पाया जाता है, सक्रिय ज्वालामुखी से लेकर समुद्र की गहराइयों तक। यहाँ तक कि हमारे शरीर पर भी ये लगभग 1 मिलीमीटर से भी कम होता है, जिसे हम केवल माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं। ये जीव बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रह सकता है और कुछ भी खाकर जिंदा रह सकता है, जो कि काफी अजीब लगता है। ये अपने बच्चे को हर तरीके से पैदा कर सकता है। नंबर 2, ब्राजीलियन व्हाइट बेल बर्ड। दुनिया में यह इसलिए फेमस है क्योंकि ये जीव सबसे तेज आवाज निकालता है, जो एक रॉक बैंड और चेनसो मशीन को भी तेज आवाज निकालने में हरा सकता है। ये लगभग 126 डेसिबल की आवाज निकाल सकता है। और क्या आप जानते हैं, हमारे लिए 85 डेसिबल की आवाज ही सुरक्षित मानी जाती है। इससे तेज आवाज हमारे कान के पर्दे फाड़ देती है, तो इनसे बच के रहना। नंबर 3, बुलेट एंट। यह दुनिया की सबसे बड़ी चींटियों में से एक है। बुलेट एंट का नाम इसके काटने के बाद जो दर्द होता है इतना ज्यादा होता है और असहनीय होता है। इसके काटने का दर्द बंदूक की गोली